ये कुत्ता मुन्ना को इंजेक्शन लगा देता है, जिससे मुन्ना के पूरे शरीर में बहुत सारे लाल लाल पिंपल निकल आते हैं। मुन्ना जब शीशे में खड़ा होकर खुद को देखता है तो बेचारा उदास हो जाता है और कुत्ता खूब हंसता है। तभी मुन्ना की माँ वहाँ पहुँच जाती है। मुन्ना की माँ कुत्ते को पकड़ लेती है, उसे उठा उठा कर पटकती है। मुन्ना को रोता हुआ देखकर वह खुद भी रोने लगती है। माँ मुन्ना को गोद में उठा लेती है और उसका इलाज कराने के लिए चल देती है। तभी कुत्ता माँ पर फिर से हमला कर देता है। इस बार माँ कुत्ते को खूब पीटती है और उसे भी इंजेक्शन लगा देती है, जिससे कुत्ते के शरीर में भी बहुत सारे लाल लाल पिंपल निकल आते हैं। दोस्तों, जो लोग माँ दुर्गा की पूजा करते हैं वही इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें।